ये है टीवीएस अपाची का ऑयल सील डालने जा रहे हैं स्प्लेंडर में। ये ऑयल सील ओरिजिनल बहुत दिन तक चलती है। ये ऑयल सील देखिए 55 MRP है, और ये हीरो का लीजिएगा तो 100 रुपये MRP हो जाएगी। और सील ठोकने का सही तरीका आप लोग को बताने जा रहे हैं। सील है दोस्तों, ये सील में थोड़ा सा ऑयल लगाएं, ऑयल लगा करके इसमें बैठा दें। ये दोस्तों मेरा सील ठोकने का टूल्स है। टूल्स दोस्तों, ये टूल्स ज़रूरी रहता है। ये जो साइड गाड़ी का जो इंजन का लॉक वायरिंग रहता है दोस्तों, उसका ये पिन रहता है दोस्तों। ये आपके पास भी होगा तो आप इसी से ठोके। ये ऑयल सील का साइज का पूरा होता है, दिखेगा पूरा। हाँ दिख रहा है, हिंदी का है ना, बोले। देखो दोस्तों, ये सील पूरा परफेक्ट इससे बैठ चुका है दोस्तों। ये लॉक वायरिंग का पिन आपके पास रहेगा तो बहुत बेहतर रहेगा दोस्तों। इससे सील ठोकाता है बहुत अच्छा दोस्तों। इससे सील ठोकने में कोई दिक्कत नहीं होता। इसलिए उसके बाद ये लॉक है, लॉक इसको लगा देना ज़रूरी है दोस्तों। दोस्तों परफेक्ट हो गया। इसे दोस्तों हल्का सा सील पे मोबिल लगाना ज़रूरी है, क्या है सील इससे आपको बराबर बैठेगा। जब बराबर सील बैठेगा तो आपका जल्दी सॉकर लीकेज का प्रॉब्लम नहीं आएगा। हल्का सा दे देना है दोस्तों। देखो देखिए, देखो इसका पूरा लेवल का है। इसको चारों तरफ से ठोक लेना दोस्तों सील, इससे आपका सील पूरा बराबर बैठ जाएगा। ये सील का लॉक है। पहले दिखाने से लगा। यह सील ठोकने का सही तरीका दोस्तों। ये दोस्तों ये टूल्स है इसका, सॉकर का रड। इसी से सॉकर में कसता दोस्तों। ये अपने से बनवाया हुआ है। पाइप ओपन है। दीपक साथ दे। तो दोस्तों इसका जो सॉकर पाइप है उसमें रस्ट आ गया था दोस्तों। देखो दोस्तों, इसमें रस्ट आ गया था, सील नहीं चल रहा था दोस्तों, इसीलिए इसका पाइप चेंज करना पड़ रहा है दोस्तों। इसमें मैं ओरिजिनल एंडोरेंस कंपनी का बजाज इसकी का पूरा माल देता है दोस्तों। बजाज का जो बाइक है सब एंडोरेंस का माल लगाता है। अभी इसका 998 रुपये दाम हो गया हीरो ओरिजिनल का दोस्तों। आप ये भी पाइप लगा सकते हैं। ये आपको 600 से 650 का अंदर में मिल जाएगा पाइप। ये एंडोरेंस का पाइप है दोस्तों। ओरिजिनल एंडोरेंस जो रहता है दोस्तों, ओरिजिनल है, थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग उसका ओरिजिनल है दोस्तों। ये पाइप जल्दी ख़राब नहीं होता दोस्तों, ये चलती भी बहुत दिन। इसको कौन से ये दोस्तों ये पाइप का जो है देख रहे हैं, शाइनिंग फिनिशिंग सब ओरिजिनल है दोस्तों, ओरिजिनल टाइप का। देखो दोस्तों, सॉकर पाइप बैठाने से पहले इसको बैठा देना जरूरी है। आप जो है पिस्टन दोस्तों सॉकर पे
ये दोस्तों दूसरा बार में इसको, तीसरा बार में इसको बैठाना दोस्तों। ये लेग को फिर चौथा में बैठाना दोस्तों। कहाँ देख लेग में ना देख लो, वो लकड़ी देख रहा बैठा रहा से ना यहाँ तो ऊपर से दिख रहा कैसे कैसे दिखा है। चल ऊपर चल। जरूर जन कैसे निकाल वो निकाल चुके सब। अरे हमें ये रखोगे सब नए नए लड़के ये नहीं कल के पहले ना कल दो जैसे भी ढीला करके उठा। कौन ढीला ढीला करना और ऊपर से खींच उठा दो। कितना जोर है तार? ठीक देखे तो खड़ा हो जाए। हाँ चल धाओ दोस्तों, इसको इसमें बैठा लेना है। उसके बाद दोस्तों एलेंकी बोल्ट इसी में रहता है, एलेंकी बोल्ट को टाइट कर देना है। ये दोस्तों मेरा स्टीन पेन है, उसी से मैं टाइट करता हूँ। रिकॉर्डिंग चालू ना कर देना, चालू है। ये पैसा दे देखी देखिए बोले जा रही है। देखिए दोस्तों, ये इसका पिस्टन है, पिस्टन पहले बैठेगा दोस्तों। उसके बाद इसका जो दूसरा नंबर में दोस्तों इसका पाइप डलेगा दोस्तों। और तीसरा में जो दोस्तों इसका जो पिन है, पिस्टन का पिन, वो डलेगा दोस्तों। अब पाइप को थोड़ा सा पोंछ लेना दोस्तों, कहीं इस पर कहीं किसी चीज़ का दाग ना रहे दोस्तों। और उसके बाद शॉकर लेग फिट कर देना है। उसके बाद इसका एलेंकी बोल्ट को टाइट कर देना है दोस्तों। अरे उठाए पड़ो एक ऊपर टांग देते। देखिए सब चीज दिख रहा है। बने इसको देख लीजिए, स्टैंड बूस्ट लगो दिखे लगला तो उसे ध्यान को दोस्तों इसका केस है, केस को इसको थोड़ा सा साफ कर लेना है दोस्तों। उसके बाद ये केस को बैठा देना है। इसको क्या बैठ चुका है। ये देखो दोस्तों, शॉकर आयल है, ये सेंसोल का है दोस्तों। एबीएसआर शॉकर है ये कोई भी कंपनी डाल सकती दोस्तों। इससे आपको जहाँ तक आप बेस्ट क्वालिटी का डाले, वाइट जो बेस्ट क्वालिटी का था दोस्तों वो पूरा वाइट रहता है। तो दोस्तों पूरा पानी टाइप का है, ये ओरिजिनल है। तो
दोस्तों एक डिब्बा 100 रुपये डलाता है दोस्तों। ये 175 ml का जो हीरो स्प्लेंडर जो पल्सर बाइक रहती है दोस्तों, उसमें 175 ml डलाती है दोस्तों। देख लो दोस्तों 175 ml है लिखा हुआ है दोस्तों। दोस्तों पहले तेल डालने के बाद इसको पूरा अंदर बाहर कर लो दोस्तों। इससे आपका जो तेल है पिस्टन के अंदर में जाएगा। पिस्टन के अंदर में तेल थोड़ा सा आप स्टेप नहीं करते लगा देते, उससे भी कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। लेकिन गाड़ी थोड़ा सा सॉकर बंद दोस्तों। स्प्रिंग है, स्प्रिंग और फेस कभी भी दोस्तों ये ज़्यादा गैपिंग है ये ऊपर रहेगा, जो कम गैपिंग हो दोस्तों ये नीचे रहेगा। ये आपको ध्यान देना है। ये इसका वाशर है दोस्तों। दूसरे दोस्तों इसका बोल दे हम बोल। इसमें 27 नंबर का पाना पड़ता है दोस्तों। जिससे बहुत बाइक का स्लिप कर जाता है दोस्तों, तो ये 27 का पाना नहीं पड़ता है दोस्तों। तो इसको भी खोलने का तरीका नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि पाना पूरा स्लिप कर जाए उसके बाद कैसे खोले दोस्तों इसको। ये भी नेक्स्ट वीडियो जो शोकर का जो बनाएंगे उससे में आप और वीडियो बने वही का हैं अच्छी वीडियो बने यूट्यूब यूट्यूब काम करे इससे। हाँ आओ चैनल और ना HP बैक रिपेयर, हैं HP बैक रिपेयर। इसकी बाइक रिपेयर बढ़िया करेगा तरक्की आगे बढ़। नहीं मिलता ऑनलाइन। बनाना भी चाहता दोस्तों चैनल का नाम मेरा HP बैक रिपेयर है दोस्तों। ये चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करें इसको। अब बेल का घंटा इसमें आपको न्यू रिलेटेड वीडियो मिलते रहेगा दोस्तों। चलो बेल के